ट्रेन पकड़ाएगा नहीं पकड़ाएगा? आप बताइए, ट्रेन पकड़ाएगा नहीं पकड़ाएगा? बताइए, ट्रेन पकड़ाएगा? पकड़ा जाएगा। तू बोल बाबू। 50-50 चांस है। आप बताइए भाई साहब। ना पकड़े इस सज्जन को छोड़ क्या दीजिए इसका मुंह। तकलीफ है भाई। भाई बहन भाइयों, कहाँ जा रहे हैं जी? जा रहे हैं फिर पार्ट 2 जंगल घूमने। भाई लोग चल दिए फिर, ये ग्रुप चल दी फिर से, वही जो पिछली बार आपने देखा होगा वीडियो में, ऋषिकेश के लिए। ये देखिए ये, अरे कहाँ रे, आगे ना चल। और इसमें एक और बंदा ऐड हुआ है, उसको मैं दिखाऊंगा, मेट्रो के पास पहुंच गया है, तो दिखाते हैं। देखिए ये तीनों लोगों को देखिए, पिछले बार आपने देखा होगा इन तीनों को और मुझे भी। तो मसूरी, ये लोग हैं जो सफर में जा रहे हैं। ऋषिकेश के लिए भाई लोग हमारे चल दिए हैं। वेलकम बैक टू पार्ट 2 नाउ ब्रो, आप लोग कुछ बोलिए, क्या बोलना चाहते हैं? कहाँ रे लेट बोल का लेट होने का चांस बहुत सारे हैं। कश्मीरी गेट से नहीं पकड़ लेंगे तो क्यों हंस रहे हैं ब्रो? कौन हमने कल आधा भाई पकड़ ली कल 5 बजे सुबह योगा वाला ना बस पकड़ के चलते 11 साढ़े 11 बजे पहुँच गए। बस खुद करना वही पकड़ा दिया आराम से। हजरत निजामुद्दीन से बाटे जन ले पांडे तो वो दूर बा, हाँ वो दूर बा। ये तो हजरत निजामुद्दीन से देख ना कब बाटे, कब बा? सुबह में 3 बजे खाने। तू पकड़ ले बोली। हाँ बोल भाई, ट्रेन पकड़ाएगा नहीं पकड़ाएगा? बता, आप बताइए सर, ट्रेन पकड़ाएगा नहीं पकड़ाएगा? बताइए, ट्रेन पकड़ाएगा? पकड़ा जाएगा। तू बोल बाबू। 50-50 चांस है, लग भी सकता है। आप बताइए ना भाई पकड़ाई साहब। ना पकड़ाई फोड़ दीजिए इसका मुँह। देखिए हम लोग जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं बाबू? मसूरी। भाई मसूरी एक्सप्रेस गाड़ी पकड़ने हैं, लेकिन ऋषिकेश के लिए लेट हो गया है, 5 मिनट बाकी है। 5 मिनट ट्रेन मिलेगा नहीं मिलेगा तो बस भाड़ में गए। हाँ ब्रो, है ना?